क्या तुमने कभी सोचा ये हिचकियाँ क्यों आती है? मतलब क्या इसको मैं ही मिलता हूँ? खाते वक्त सोते वक्त आ जाती है। देखो, जो हमारे लंग्स है ना, उसके ही ठीक नीचे ये डायफ्राम मसल होती है और उसके ही ठीक नीचे अपना पेट भी होता है। तो जब हम सांस लेते हैं ना, ये डायफ्राम मसल ऊपर नीचे होती है ताकि लंग्स को जगह मिल सके। अब ये जो डायफ्राम मसल होती है ना, जब तुम कुछ भी अटर पटर खाओगे ना तो ये मसल हिलेगी नहीं, क्योंकि तुम्हारा हो चुका होगा पेट फुल। अब जब फुल है तो ये पिचक जाएगी, और ये जब पिचकेगी तो ये खुद से रिएक्ट करने लगेगी, हिलने लगेगी। जब ये हिलेगी तो आपके जो गले में वोकल कॉर्ड है वो भी हिलने लगेगी, और उसके वजह से ही हिचकियाँ आएंगी।